तो दोस्तों अभी तक जो हमने वीडियो बनाई थी वो हमने शोरूम पे जो नई बाइक है उनकी हमने आज तक की वीडियो बनाई है। आज हम आपको लेकर चलते हैं हमारे वर्कशॉप में। वर्कशॉप में सर्विस कैसे होती है, बाइक की सर्विस किस तरह से की जाती है वो दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो लास्ट तक जरूर बने रहे। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू। वर्कशॉप के अंदर ले चलते हैं। आप ये जो स्कूटी देख रहे हैं इसके अंदर फिलहाल स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रही है, जिसको हमारे मैकेनिक द्वारा इसको सही किया जा रहा है। ये जो आप हीरो की स्प्लेंडर प्लस बाइक देख रहे हैं इसके अंदर जनरल रिपेयर का काम चल रहा है। इसका जो साइड कवर है इसका चेंज किया जाएगा हमारे मैकेनिक द्वारा। तो दोस्तों आपको दिखाते हैं हमारे यहाँ पे सर्विस कैसे की जाती है। तो दोस्तों कस्टमर बाइक के पास खड़ा होकर भी सर्विस ले सकता है कि उसकी बाइक की सर्विस अच्छी हो रही है या फिर नहीं। हीरो की सुपर स्प्लेंडर बाइक, इसकी सर्विस कैसे की जाती है ये आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले बाइक का आप देख रहे हैं कि मोबिल जो है पुराना वो निकाला जा रहा है हमारे मैकेनिक द्वारा। अब आपको पूरी प्रोसेस दिखाता हूँ कि कैसे इस बाइक की सर्विस की जाती है। I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. फाइनली दोस्तों हीरो सुपर स्प्लेंडर बाइक की सर्विस हो चुकी है। अब इसे टेस्ट कराने के लिए लेके जाया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।